ये जी सुबह सुबह का टाइम है, राजामान को दाना हिट हुआ हुआ है, सुबह का टाइम है तकरीबन। ये देखें जी, ये ताजी बहुत अच्छे सुबह सुबह का टाइम। और ये देखें जी, ये जी 5:12 हुए हैं। और ये ताजी थ्रो कर रहे हैं पानी में। ये देखें जी, राजामान उस्ताद बहुत अच्छे। और ये उस्ताद जी हैं जी, ये पानी में थ्रो किया इन्होंने। थैंक यू।